असला सादत हसन मिन्टू एक बहुत ही मशहूर और पुर असर अफसाना निगार थे उनकी मौत के बाद उनके अफसानों को आंखों से लगा लिया गया लेकिन जिंदगी में उससे वो पजराई न मिल सकी जिसके वो मुस्तक थे मिन्टू की इब्तदाई अमली जिंदगी नस्बता अच्छी गुजरी ताहम जब वो नौकरी छोड़ छाड़ कर पाकिस्तान आए और कुछ ही दिनों बाद उनकी कहानी ठंडा गोश्त पर फहाशी का इल्जाम लगा और तीन माह तीन सौ रुपए जुर्माने की सजा हुई तो पाकिस्तान के अदबी हलकों ने मिंटू का साथ बिल्कुल नहीं दिया जिसकी वजह से उसे काफी मायूसी हुई इससे पहले भी मुताद मुकद्दमात का मिंटू ने सामना किया था मुकदमात का तसलसल यार दोस्तों की बेवफाई और बेरोजगारी ने मिंटू को जहनी तौर पर बेहद मुतासर किया और उनका दिमागी तो बिगड़ गया यार लोग उन्हें पागल छोड़ आए मिंटू जब वापस आए तो जिंदगी से मायूस हो चुके थे और हद दर्जा शराब नोशी करने लगे थे आमदनी का जरिया सिर्फ कहानियाँ कर बेचना था अखबार वाले देकर कहानियाँ करते मिंटू के शराब के अखराज पूरे न होते तो लोगों से मांगा करता कसरत शराब नोशी से सेहत तेजी से बिगड़ने लगी डॉक्टरों ने शराब पीने से मना कर दिया लेकिन आप बराबर पीते रहे और खूब पीते रहे ये सत्रह जनवरी 1955 की एक एक उदास शाम थी मिंटू देर देर से घर लौटे तो चेहरा जर्द पड़ चुका था थोड़ी बाद खून की कै की डॉक्टर को बुलाया गया तो हस्पताल ले जाने का मशवरा दिया मिंटू समझ चुके थे कि वक्त आखिरी है सो साफ कह दिया कि अब बहुत देर हो चुकी है मुझे हस्पताल न ले जाओ फिर बांजे से चुपके से कहा मेरे कोट की जेब में साढ़े तीन रुपए पड़े हैं कुछ पैसे और लगा कर मेरे लिए शराब ले आओ शराब आ गई कहा दो पेग बना दो शराब का घोट जू ही हलक से उतरा तो दर से तड़प उठा गशी तारी हो गई, एम्बुलेंस बुलवाई गई। फिर शराब की फरमाइश की एक चम्मच विस्की उसके मुंह में डाली गई, लेकिन एक कतरा भी हलक से न उतर सकी सब मुंह से बह गई अस्पताल जाते हुए रास्ते में दम तोड़ दी अपनी कब्र के लिए मिंटू ने कतबा खुद तैयार किया था जो के यून था यहां सादत हसन मिंटू दफन है उसके सीने में अफसाना निगारी के सारे रमूज दफन है वो अब भी मनु मिट्टी के नीचे सोच रहा है कि वो बड़ा अफसाना निगार है या खुदा